अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मेरे जावेद फ्रॉम ज़ेस्टी बाइट्स। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी शॉर्मे के अंदर जो वाइट सॉस डलती है उसकी रेसिपी। बहुत इजी और बहुत क्रीमी सी ये रेसिपी है, बहुत मज़ेदार से शॉर्मा बनता है। मैं इंशाल्लाह शॉर्मे की रेसिपी आगे भी अपलोड करूँगी, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आप इसको फ्रिज में काफ़ी देर के लिए स्टोर कर सकते हैं। सबसे पहले आपने लेना है हाफ़ कप मायोनीज़ का। कोई सा भी मायोनीज़ आप बाज़ार से ले सकते हैं या घर में आपने मायोनीज़ बनाया हो वो ले लें। साथ आपने लेना है 1/4 कप दही का, यानी योगर्ट 1/4 कप लेनी है। उसके अंदर आपने 5 क्लोव्स ऑफ लहसुन यानी 5 जवे लहसुन के आपने डालने हैं। साथ आपने नमक ऐड करना है, इसके अंदर 2 पिंच नमक ऐड करना है। इसके अंदर मैंने ऐड किया है 2 टेबलस्पून लेमन जूस का। इसके अंदर मैंने हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर ऐड किया है। सारा कुछ अपने ब्लेंडर के अंदर ऐड करना है क्योंकि हमने इसको मिक्स करना है अच्छे तरीके से। साथ मैंने ऐड किया है 1 टेबलस्पून सिरके का यानी विनेगर का, 1 टीस्पून ओरिगानो का। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल लें। ओरिगानो के लीव्स लिए थे मैंने, ड्राई लीव्स वो ऐड किए। और मैंने इसके अंदर ऐड किया 1/8 कप सफ़ेद तेल यानी सेसमी सीड्स जो होते हैं 1/8 कप, 2 टेबलस्पून के करीब आपने वो ऐड करने। इसके अंदर मैंने ऑलिव ऑयल ऐड किया, दूसरा भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल का मैंने इसमें ऐड किया। इसको आपने अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है जब तक कि एक पेस्ट नहीं बन जाती। और इसको आप निकाल के किसी भी चीज़ के अंदर स्टोर कर लें। आप इसको फ्रिज के अंदर 1 से 2 हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं, किसी एयर टाइट जार में स्टोर कर लें। मैं आगे आपको शॉर्मे की रेसिपी बनाना बताऊँगी, आप उसके अंदर ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फ़ीडबैक दें। थैंक यू।